ऐसा क्वेश्चन का आज मैं आंसर दूंगा। अभी मजा आएगा ना। नंबर 1, आप तो जानते हैं सांप के दांत में जहर है, तो वो जहर पेट में जाने से सांप मरता क्यों नहीं? क्योंकि सांप के शरीर में जहर से लड़ने का इम्यूनिटी है। अगर जहर उसके पेट में भी चला जाए तो उसके पेट में एक तरह का केमिकल है जो उसे नष्ट कर देगा। नंबर 2, बर्थडे के टाइम हम मोमबत्ती जला के उसे फूंक क्यों देते हैं? तो ये प्रथा ग्रीस की है। वो लोग किसी के जन्मदिन पर चंद्रमा की पूजा करते थे। गोल केक चंद्रमा की संकेत है और उससे लगी मोमबत्ती चांद का उजाला, इसलिए इसे बुझाकर इससे निकले धुएं के रूप में दुआएं ऊपर तक जाती है। नंबर 3, मुर्गा रात को चुप रहता है और सुबह सुबह कुकड़ू क्यों करता है? क्योंकि रात के अंधेरे में मुर्गा कुछ नहीं खाता। जैसे ही सूरज उठता है उसकी भूख और प्यास बढ़ जाती है और वो अपने मालिक को आवाज देते हैं दाना खिलाने के लिए। मुर्गा सामाजिक जीव है, वो हमारी तरह ही आपस में बाबू सोना करते रहते हैं।